नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं प्रधानमंत्री विद्या चैनल। मैं हूं आपके साथ धर्मेंद्र सिंह। ये जो सेशन है बहुत ही महत्वपूर्ण है साइंस के स्टूडेंट्स के लिए। बतौर खास जो हम सेशन लेकर आए हैं कक्षा 8 के विद्यार्थियों के लिए, यहाँ पर आज हम जो समझने वाले हैं वो टॉपिक मैं आपके सामने रख देता हूँ। हालांकि आप इससे ऑलरेडी परिचित हैं, एक सेशन आप ले चुके हैं, फोर्स एंड प्रेशर पार्ट सेकंड। पहला पार्ट जो चूक गए थे उनको निराश होने की जरूरत नहीं है, एनसीईआरटी पर लिंक होगा, आप उसको देख सकते हैं। और दूसरे पार्ट की तरफ आज हम आगे की तरफ जाएंगे। इससे संबंधित कोई प्रश्न है, कोई क्वेरी है, तो आप क्या कर सकते हैं, आप अपने टोल फ्री नंबर पर हमें कॉल कर सकते हैं। अभी तक नहीं है तो प्लीज राइट इट डाउन, 8800-440-559। इसके अलावा आप अपने सुझाव, अपने प्रश्न मेल कर सकते हैं gth.class8@cit.nic.in पर। पीएमई विद्या के चैनल नंबर 8 यानी 8 पर आप इस प्रोग्राम को लाइव देख सकते हैं। साथ ही एनसीईआरटी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर भी इस प्रोग्राम के साथ आप सीधे सीधे जुड़ सकते हैं। स्वागत करता हूं आज के हमारे एक्सपर्ट, प्लीज वेलकम मिसेस रितिका आनंद, जो कि सेंट मार्क्स सीनियर सेकेंडरी स्कूल से हमारे साथ जुड़ी हैं, नई दिल्ली से, दिल्ली से उनका वास्ता है। स्वागत है रितिका जी आपका। नमस्ते सर एंड वेरी गुड आफ्टरनून टू ऑल द स्टूडेंट्स हु आर हियर विद अस इन दिस सेशन। चलिए, फोर्स एंड प्रेशर पार्ट सेकंड, पहला हम कर चुके हैं, जल्दी से एक मिनट के अंदर में पुराना जो लिंकअप है उसको जोड़ दें, फिर हम आगे की तरफ इस सेशन में बढ़ें। जी, सो वी हैव ऑलरेडी टॉक्ड अबाउट द डेफिनेशन ऑफ फोर्स, वी हैव टॉक्ड अबाउट द इफेक्ट्स ऑफ फोर्स, एंड टुडे वी आर गोइंग टू स्टार्ट दिस सेशन विद अ लिटिल स्टोरी। आई एम गोइंग टू टेल ऑल ऑफ यू अ लवली स्टोरी। दिस इज द स्टोरी ऑफ अ गर्ल कॉल्ड रानी। ओके, now Rani lives in a village where they are visited by a baba, and he says that I'm god, you have to worship me and everyone has to bow down in front of me because I can lie on a bed of nails and I won't be hurt. Now everyone thinks that he is right, he is next to god, and probably they have to listen to what he is saying, because imagine if you step on a nail, it can really hurt. And imagine this man saying that I'm going to lie on a bed of nails and I'm not going to get hurt. And when he demonstrates that, everyone feels that he has some magical powers. But Rani is intelligent. She tells them that please don't believe this Baba because he is a fraudster, as this is science and not his magic. Now we are going to understand how lying on a bed of nails and not getting hurt is related to science and is not magic. Let's see. So children, please remember that pressure is given by the formula force divided by the area on which it affects. So less is the area of contact, the pressure is more. More is the area of contact, pressure is less, which means if there is just one nail, wo ek nail agar baba ko chubha denge to baba ji ko to bahut dard hoga. But what happens, he is lying on a bed of nails, so what has happened, the area has increased. So once the area increases, the pressure decreases. So you have to remember that pressure depends upon force. It depends upon area, but if you increase or decrease the area, the pressure gets affected. And as I have told you, less area, more pressure, more area, less pressure. So that is the reason, if you can see on your screen, when you walk on sand, the area of contact is nothing but the area of your feet. So you can see how on the sand, because of high pressure, the depressions are made. Vis-a-vis a situation when this girl, she lies down on sand, tab bhi pressure hoga, but pressure utna zyada nahi hoga jitna case one mein tha, because now the area is more, right? Force same hai, lekin area different hai, isiliye pressure bhi different hai. तभी अगर आपने नोटिस किया हो दैट द स्कूल बैग्स विच यू कैरी दे हैव ब्रॉडर स्ट्रैप्स इजंट इट, सो दैट योर शोल्डर्स आर नॉट हर्ट. विज़िवी व्हेन वी आर यूजिंग नेल्स,
नेल्स के आगे वाला जो एरिया है वो कितना ज्यादा पॉइंटेड होता है. क्यों पॉइंटेड है? क्योंकि उसका काम है, यू नो द नेल हैज टू गो थ्रू द ब्रिक वॉल. तो वहां पर हमें कैसा प्रेशर चाहिए? प्रेशर बहुत ज्यादा चाहिए. और ज्यादा प्रेशर के लिए हमें क्या करना होगा? एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट को कम करना होगा. सो इसीलिए व्हेन नेल्स आर डिजाइंड द एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट इज स्मॉलर एंड दैट इज व्हाई द प्रेशर इज मोर. बट व्हेन स्कूल बैग्स आर डिजाइंड द स्ट्रैप्स आर मोर इन एरिया सो दैट दे एग्जर्ट लेस प्रेशर ऑन योर शोल्डर्स. सो दिस इज एन इंटरेस्टिंग थिंग दैट यू लर्न टूडे. Now, before I move on to the pressure exerted by liquids and gases, I'm sure many of you might have this question in mind that area 100%, per yes. Yes, yes, I'm coming on it. मैं उसी पर आने वाला था कि you mentioned earlier कि pressure depends on area in a contact for the same object. ठीक है, यहाँ तक तो बात समझ में आती है. What happened if I ask you, why doesn't the force change with area? ये भी तो एक बात है ना. बिल्कुल हाँ, मैं इसी इसी एक्सप्लेनेशन पे आ रही थी कि प्रेशर इज फोर्स अपॉन एरिया. हम बार बार कह रहे हैं कि एरिया बदलेगा तो प्रेशर भी बदलेगा, बट चिल्ड्रन रिमेम्बर फोर्स डिपेंड्स अपॉन मास ऑफ द ऑब्जेक्ट एंड ग्रेविटी. तो वहां पर एरिया की कोई बात ही नहीं होती है. तो प्रेशर फोर्स पे डिपेंडेंट है. फोर्स किस पे डिपेंडेंट है? मास ऑफ एन ऑब्जेक्ट पे. अगर आप देखो यहाँ पर ये वाला जो एग्जाम्पल मैंने आपको दिया था, यहाँ पर इस लड़की का जो मास है, मास ऑफ दिस गर्ल रिमेन्स द सेम. सो मास से प्रेशर का कोई फोर्स, मास सेम था तो फोर्स सेम था. एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट बदल गया तो प्रेशर भी बदल गया. तो ये बात हमें याद रखनी है दैट फोर्स इज डिपेंडेंट अपॉन मास एंड एक्सिलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, जिसके बारे में हम बड़ी क्लासेस में पढ़ेंगे. अभी ये याद रखें कि फोर्स इज डिपेंडेंट अपॉन मास, बट प्रेशर इज डिपेंडेंट अपॉन फोर्स एज वेल एज एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट. सो एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट का यहाँ पर बहुत बहुत महत्व है, बहुत इंपॉर्टेंट है. अगर हम बात करते हैं प्रेशर एग्जर्टेड बाय लिक्विड्स की, जैसे जो भी एग्जाम्पल अभी तक हमने बात किया, वी टॉक्ड अबाउट यू नो स्कूल बैग्स और नेल्स और बाबा लाइंग ऑन अ बेड ऑफ नेल्स, दीज आर ऑल सॉलिड ऑब्जेक्ट्स. बट द क्वेश्चन इज दैट इज प्रेशर ऑल्सो एग्जर्टेड बाय लिक्विड्स एंड बाय गैसेस? ऐसा है क्या? प्रेशर गैसेस और लिक्विड्स भी एग्जर्ट करते हैं? आई एम श्योर योर कॉमन सेंस विल टेल यू दैट यस, प्रेशर इज एग्जर्टेड बाय लिक्विड्स एंड गैसेस. बट व्हाई, हाउ, व्हाट आर द इफेक्ट्स? वी आर जस्ट गोइंग टू सी इन अ व्हाइल. नाउ इफ यू जस्ट लुक एट योर स्क्रीन, यू कैन सी दैट दिस इज यू नो अ वेसल, अ ग्लास वेसल, and which is attached to a balloon. There is nothing inside this vessel. But once you pour water into it, this balloon gets started. You can see the walls of the balloon. यहाँ पर कुछ pressure exert किया होगा इस liquid ने. You can see the shape of the balloon has changed and somehow it has started becoming bigger in size. When you add more water, just see what happens to the balloon. The balloon becomes even bigger in size. That means the pressure keeps on increasing as I keep on increasing the liquid in this vessel. So what are we noticing in all the three cases? That as we increase the amount of liquid, the pressure keeps on increasing. Now at each level, what is the pressure? If I ask you that I have poured this liquid in this vessel, to kisi bhi point pe pressure same hai ya alag hai, ye janna bahut zaruri hai. Kyunki aap soch sakte hain ki upar wale point pe pressure zyada hai, niche wale point pe zyada hai, ya har jagah pressure same hai ya nahi same hai, ye sab janna hamare liye bahut zaruri hai. To usse pehle ये भी जान ले दैट लिक्विड एग्जर्ट्स प्रेशर ऑन द वॉल्स ऑफ द कंटेनर. और ये हम कैसे प्रूव कर सकते हैं? दैट इफ यू सी दैट इन योर ऑन योर स्लाइड्स यू कैन सी दैट देयर इज अ बॉटल ऑफ वाटर.
water is filled up in this bottle, but somehow we have made a small opening from where this liquid can come out. Now, once this liquid comes out, there is an opening, and somehow I have attached a balloon to it. Again, what is going to happen? धर्मेंद्र जी आप बता सकते हैं क्या होगा यहाँ पे? ये जो बलून है, अगर हमने यहाँ इस बॉटल के साथ कनेक्ट किया और ये जो पानी जब हमने इसमें भरा, वेयर इज द आउटलेट ऑफ वॉटर? पानी कहाँ कहाँ से क्या होगा इस बलून को? आई थिंक देखिए पानी, यस यस पानी, अगर देखिए जो गुब्बारा लगा हुआ है उसमें एक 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 डायरेक्शन दिया गया है कि पानी अगर बिल्कुल नीचे की तरफ जाए तो शायद वो भर जाएगा गुब्बारा ही. जी बिल्कुल, पानी बिल्कुल भर जाएगा. इसका मतलब कहीं ना कहीं ये जो पानी है ये बहुत प्रेशर क्रिएट कर रहा है. और कहाँ क्रिएट कर रहा है ये प्रेशर? वॉल्स ऑफ द कंटेनर पर. और क्योंकि यहाँ पे एक आउटलेट मिल गई पानी को, पानी यहाँ से निकलेगा और इस बलून को फिल अप कर देगा. एंड विच अगेन प्रूव्स अ पॉइंट दैट वॉटर इज क्रिएटिंग प्रेशर. एंड वी कैन प्रूव इट व्हेन यू डू दिस एक्सपेरिमेंट. द बलून इज फुली फिल्ड अप विद वॉटर, अगेन इंडिकेटिंग द सेम थिंग. जो बात मैंने अभी आपसे कही या अभी हमने जो डिस्कस की, इसके लिए एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट हम करना चाहेंगे. दिस इज समथिंग वेरी सिंपल एंड यू कैन ऑल्सो डू इट एट होम. आई हैव जस्ट टेकन अ बॉटल ऑफ वॉटर, ओके, एंड आई हैव फिल्ड इट विद कलर्ड वॉटर. आई कैन फिल इट विद प्लेन वॉटर एज वेल. नाउ वट हैव आई डन? आई हैव क्रिएटेड थ्री होल्स ओवर हियर एंड आई हैव कवर्ड इट विद अ सेलो टेप ताकि पानी पहले बाहर ना निकले. मैं चाहती हूं कि जब ये एक्सपेरिमेंट हो आप लोग ये ऑब्जर्व करें दैट वॉट हैपन्स टू वॉटर वेन इट कम्स आउट फ्रॉम वेरियस ओपनिंग्स. तो आपको ये देखना है कि नीचे वाली ओपनिंग और ऊपर वाली ओपनिंग में पानी किस तरह बाहर आ रहा है. सो दिस इज वॉट यू हैव टू नोटिस. आई एम जस्ट गोइंग टू रिमूव द टेप. जस्ट ऑब्जर्व वेरी कीनली. Right. So you can see, आप देख सकते हैं, आप देख सकते हैं. जी जी बिल्कुल, कलरफुल वाटर हम देख रहे हैं कि जैसे देख रहे हैं, लेकिन आप देखिए कि किस तरह से पानी जो नीचे वाला जो था, नीचे वाला जो स्ट्रीम था, दैट वॉज विद मोर प्रेशर, वो ज्यादा दूर तक जा रहा था. जो ऊपर वाला होल में से जब पानी निकल रहा था, इट वॉज ऑल्सो कमिंग आउट, बट इट वॉजंट कमिंग आउट विद दैट प्रेशर. And similarly, when water was coming out from the uppermost hole, it was not coming out with the same pressure. Tino holes mein se pani zarur nikla. Now, when you are going to watch this experiment again, or when you are going to perform this experiment again, tab aap ise dhyan se dekhenge, that at different levels, water came out with different pressure, right? So what do we understand from this? We understand from this that at various depths, yeah, various heights, the pressure changes. Now, let us see it in a diagram. Now, if you see both the diagrams, see the first diagram. In the first diagram, you can see water is filled up in this bottle and holes have been created and water comes out at almost with equal pressure. But in the other diagram, you can see the experiment which I just performed for all of you. You can see that water comes out from all the three openings. It comes out from all the three holes, but it comes at varied pressures. Iska matlab ki height ke hisab se pressure change ho raha hai. Yahan par niche, hole number three, jo sabse niche wala hole hai, वहां पर प्रेशर सबसे ज्यादा है. कॉमन सेंस भी यही कहती है. क्यों? बिकॉज वॉटर का दबाव यहां पर सबसे ज्यादा है, इजंट इट? पॉइंट नंबर टू, आप पॉइंट नंबर टू देखें, वहां पर भी प्रेशर है लेकिन नीचे वाले पॉइंट से कम प्रेशर है. पानी तो उसके ऊपर है लेकिन उसका प्रेशर थोड़ा सा कम है. और जब हम आते हैं ऊपर वाले पॉइंट पे, वहां भी प्रेशर है बट वहां प्रेशर कैसा है? सबसे कम.
सो जैसे सॉलिड्स में होता है वैसे ही लिक्विड्स में होता है कि अगर एट द लास्ट पॉइंट द प्रेशर वॉज द मैक्सिमम, सो वी कुड सी द वॉटर कमिंग आउट विथ फुल फोर्स. इन द मिडिल पॉइंट प्रेशर वॉज देयर बट इट वॉज लेस एज कंपेयर टू द लास्ट पॉइंट, सो वॉटर केम आउट विथ गुड फोर्स बट स्लाइटली लेस देन द फोर्स विद विच द वॉटर वॉज कमिंग आउट फ्रॉम द लास्ट ओपनिंग. एंड सिमिलरली फ्रॉम द फर्स्ट पॉइंट we can notice that water came out but with least pressure. So children, you can do the first and the second experiment at home. It's easy and you learn a few more things about pressure, how pressure is exerted at equal, at heights and at same heights and at different heights. ये तो बात हुई liquids की, लेकिन क्या हवा में भी दबाव है? इसका जवाब है हाँ, हवा में भी दबाव है. नाउ आर वी नॉट सराउंडेड बाय एन एनवलप ऑफ एयर अराउंड अस? वी ऑल नो अबाउट द एटमॉस्फेयर. हम सब जानते हैं कि कैसे हम गैसेस से सराउंडेड हैं. अब सवाल ये है कि ये जो गैसेस हैं जो हमें घेरे हुए हैं, डू दीज गैसेस एग्जर्ट सम प्रेशर ऑन अस? एंड यू विल बी सरप्राइज टू नो दैट दीज गैसेस आर exerting a lot of pressure on each and everything which is present on earth. You, me, this bottle, everything, because we are surrounded by air, there's an envelope of air around us. We are under pressure, and that pressure is called atmospheric pressure. So just remember that pressure exerted by air is called, which is surrounding us, is called atmospheric pressure. Now, if you have to define it, you will get this definition in your book, but you should know this definition before I tell you about kitna samay hai hamare paas. I think we have 2 more minutes to go, Dharmendra ji. Ji, bilkul, main aapko wahi batane wala tha. Ji, to hum sirf definition pe bata kar thoda sa vacuum ke bare mein introduction denge, and then we will complete this topic next time someday. So atmospheric pressure is the force of gravity on air in a column of unit area. इसको ज्यादा अपने आप को ज्यादा तकलीफ देने की जरूरत नहीं है, सिर्फ समझने की बात है. मान लीजिए एक यूनिट एरिया है और उसके ऊपर एक एनवलप ऑफ एयर है. वो एयर जितना दबाव डालेगी उस यूनिट एरिया पे, उसे एटमोस्फेरिक प्रेशर कहा जाता है. लेकिन डेफिनेशन से ज्यादा इंपॉर्टेंट ये है समझना कि इस प्रेशर को हम सहते कैसे हैं और इसकी इम्प्लीकेशंस कहाँ कहाँ हैं. आई एम श्योर वी ऑल हैव सीन दीज रबर सकर्स इन आर कार्स. वो जब कार में बहुत ज्यादा धूप पड़ती है तो वो जो यू नो वी यूज ऑन आर विंडोज दोज ब्लैक क्या कहते हैं उन्हें, ब्लैक कवर्स होते हैं और उनमें ये सकर्स लगे होते हैं. जैसे ही हम अपनी विंडो पेन पे इन्हें लगाते हैं, ये एकदम पक करके चप उस पे, यू नो दे स्टिक टू दैट विंडो एंड दोज ब्लैक थिंग्स आर ऑलवेज स्टिकिंग ऑन द विंडोज. नाउ द क्वेश्चन इज व्हाई डज दिस हैपन? दिस इज वेरी इंटरेस्टिंग. सो वी आर क्लोजिंग दिस सेशन ऑन दिस थॉट. ये बहुत इंटरेस्टिंग है चिल्ड्रन. व्हेन यू प्रेस द सकर, मोस्ट ऑफ द एयर बिटवीन दिस rubber sucker and the surface escapes out, and when the air escapes out, the atmospheric pressure is so big or so large that this rubber sucker gets attached to the surface very strongly. Phir jab hum ise hatate hain to hamara kitni dam lagta hai, kitni jaan lagti hai isko hatane mein, hai na? है ना, कितना अमेजिंग सा फैक्ट ये दैट एटमॉस्फेरिक प्रेशर इसको इतना ज्यादा प्रेस कर देता है बिकॉज देयर इज नो एयर बिटवीन द सरफेस एंड दिस रबर सकर. एयर कम्स आउट एंड वैक्यूम जो क्रिएट होता है, इट इज सो पावरफुल दैट द प्रेशर व्हिच द एयर क्रिएट्स ऑन इट, इट गेट्स स्टक टू ऑल द सर्फेसेस. सो आई थिंक वी शुड बी वाइंडिंग अप एट दिस पॉइंट.
If there's any question from your side, you may यस बिल्कुल बिल्कुल. इससे पहले कि आप वाइन करें, मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि आपने हमें भी लिक्विड एक दिखाया था और हमने कुछ तरल पदार्थ की अगर हम बात करें फ्लुइड्स, तो इनमें कुछ कुछ अंतर है, दोनों में ही तरलता का एक गुण दिखाई देता है, बट ये दोनों किस तरीके से अलग हैं, अगर हैं तो हम कैसे समझ पाए? So, ऐसा है कि जब हम लिक्विड्स और गैसेस की बात करते हैं और जब हम फ्लूइड्स की बात करते हैं, सो लिक्विड्स एंड गैसेस आर पार्ट ऑफ फ्लूइड्स. सो व्हाट इज अ फ्लूइड? फ्लूइड कम्स फ्रॉम द वर्ड फ्लोइंग. सो एनीथिंग व्हिच कैन फ्लो इज अ फ्लूइड. सो लिक्विड्स कैन फ्लो, गैसेस कैन फ्लो, सो दैट इज द रीजन दे आर कंसिडर्ड एज फ्लूइड्स. सो लिक्विड्स एंड गैसेस बोथ कंबाइंड टूगेदर आर कॉल्ड फ्लूइड्स. वेल रितिका जी, मुझे लग रहा है कि इस सेशन को यहीं पर वाइंड करना पड़ेगा, क्योंकि ये समय हमारे पास बिल्कुल भी नहीं है. आपके इस अमूल्य समय के लिए जो आपने हमें दिया, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया और थैंक यू सो मच. और आगे फिर किसी सेशन में हम आगे इस बात को जरूर बढ़ाएंगे. थैंक यू सो मच. आपको थैंक यू. और जितने भी लोग दर्शक हमारे साथ जुड़े हुए थे, उनका भी बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत शुक्रिया. फिलहाल इस सेशन को हम यही समाप्त करेंगे, लेकिन आगे अभी भी सेशन जारी रहेंगे. आप कहीं मत जाइए, बने रहिए पीएम विद्या चैनल के साथ. लेकिन मुझे फिलहाल दें आप इजाजत. नमस्कार.